ଛୁଆର ମୃତଦେହ ଉଦ୍ଧାର। ଗୁରୁ ନାନକ ପବ୍ଲିକ ସ୍କୁଲ ପରିସରରେ ମେଗା ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ଶିବିର ଆୟୋଜିତ। ଜୀବନ ଏମିତି ଦିବ୍ୟାଙ୍ଗ ହୋଇବି ଅନ୍ୟମାନଙ୍କ ପାଇଁ ପ୍ରେରଣାର ଉତ୍ସ। ରାଉରକେଲାରେ ପାଳିତ ହେଲା ଅନ୍ତର୍ଜାତୀୟ ଭିନ୍ନକ୍ଷମ ଦିବସ। ଢେଙ୍କାନାଳ ସତ୍ସଙ୍ଗ ଶ୍ରୀମନ୍ଦିର ସ୍ମୃତି ମହୋତ୍ସବ। ରାଉରକେଲା ସହରରେ ଶନିବାର ବୁଡ଼ିଯାଇ ନିଖୋଜ ଥିବା ନାବାଳକର ମୃତଦେହ ରବିବାର ଉଦ୍ଧାର ହୋଇଛି। ଉଦ୍ଧାର ହୋଇଥିବା ନାବାଳକ ହେଉଛନ୍ତି ପ୍ରିୟରଞ୍ଜନ ପାଢ଼ୀ। ରବିବାର ସକାଳେ ଓଏସ୍ଏପି ଚତୁର୍ଥ ବାଟାଲିଅନ୍ର ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଓଡ୍ରାଫ୍ ଦଳର ହାବିଲଦାର ବିଜୟ କୁମାର ସାହୁଙ୍କ ନେତୃତ୍ୱରେ ଏକ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଦଳ ନିଖୋଜ ନାବାଳକକୁ ଖୋଜିବା ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ। ଅଗ୍ନିଶମ କର୍ମୀ ଓ ସ୍ଥାନୀୟ ଲୋକଙ୍କ ସହଯୋଗରେ ହୋଇଥିବା ଏହି ଉଦ୍ଧାର କାର୍ଯ୍ୟରେ 16 ଜଣିଆ ଦଳ ମଧ୍ୟରେ ବୁଡ଼ାଳି ଦଳ ପ୍ରମୁଖ ଭୂମିକା ଗ୍ରହଣ କରିଥିଲେ। ଏହି ଉଦ୍ଧାର କାର୍ଯ୍ୟ ସମ୍ପର୍କରେ ସୂଚନା ପାଇ ରାଉରକେଲା ବିଧାୟକ ତଥା ରାଜ୍ୟ ଶ୍ରମ ମନ୍ତ୍ରୀ ଶାରଦା ପ୍ରସାଦ ନାୟକ ଘଟଣାସ୍ଥଳରେ ପହଞ୍ଚିଥିଲେ। ନିହାତି ଭାବରେ ଅତ୍ୟନ୍ତ ଗୋଟେ ଦୁଃଖଦ ଘଟଣା, କାରଣ ଯୋଡ଼ିଏ ପରିବାରର ଇଂରାଜୀ ମିଡ଼ିୟମ ସ୍ଥାନୀୟ ଆମର ଡିଏଭି ପବ୍ଲିକ ସ୍କୁଲ ବାସନ୍ତୀ କଲେ ପାଠ ପଢ଼ୁଥିଲେ, ଏବଂ ଆପଣଙ୍କର ପିଲାମାନଙ୍କର ସେଇ ଯେଉଁ ଚପଳମୁତି ଥାଏ, ନଈକି ଆସିଛନ୍ତି, ନଈ ଆସିଲା ପରେ ସେ ଗଭୀର ଜଳକୁ ପଶିଯାଇଥିଲେ। ତାପରେ ଦୁଇ ଜଣଙ୍କର ଯେତେବେଳେ ପାଇନଥିଲେ, ତାପରେ ସ୍ଥାନୀୟ ଲୋକମାନେ ଏବଂ ସମସ୍ତଙ୍କର ଇଏରେ ଫାୟାର ବ୍ରିଗେଡ୍ ସର୍ଭିସ କାଲି ପହଞ୍ଚିଥିଲା, କିନ୍ତୁ ପହଞ୍ଚିଲା ପରେ ଗୋଟିଏ ବଡ଼ିକି ରିକଭରି କରିବାର ସକ୍ଷମ ହୋଇଥିଲେ, ଆଉ ଗୋଟେ ବଡ଼ି ରିକଭରି ହୋଇପାରିନଥିଲା। କାରଣ ଆପଣ ଜାଣିଛନ୍ତି ଫାୟାର ସର୍ଭିସ ନିୟମ ହେଉଛି ଇଭିନିଂ ପରେ ସେମାନେ ରେସ୍କ୍ୟୁ ଅପରେସନ୍ କରିପାରିବେ ନାହିଁ। ଯାହା ହଉ, ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବି ଫୋର୍ଥ ବାଟାଲିଅନ୍ର କମାଣ୍ଡାଣ୍ଟକୁ ଯେ ତାକୁ ସକାଳେ ମୁଁ ଆର୍ଲି ମର୍ଣ୍ଣିଂ ଫୋନ୍ କଲି। ମୁଁ କହିଲି ଆପଣ ଟିକେ ଓଡ୍ରାଫ୍ ଟିମ୍ ପଠାନ୍ତୁ, ସ୍ଥାନୀୟ ଆଇଏସ୍ସି ଯିଏ ଅଛନ୍ତି ଛେଣ୍ଡର ତାଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବି। ଯାହା ହଉ, ଓଡ୍ରାଫ୍ ଟିମ୍ ଏବଂ ଫାୟାର ସର୍ଭିସର ମିଳିତ ସହଯୋଗରେ ସବୁଠି ବର୍ତ୍ତମାନ ଉଦ୍ଧାର ହୋଇଛି, ତେଣୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯାହା ଫର୍ମାଲିଟି କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ କରିବାକୁ ଯାଉଛୁ, ଆଗାମୀ ଦିନରେ ମଧ୍ୟ ଆମେ ସ୍ଥିରୀକୃତ କରୁଛୁ ଏସବୁ ବିପଦପୂର୍ଣ୍ଣ ଜାଗାକୁ ଆମେ ନୋ ଏଣ୍ଟ୍ରି ଜୋନ୍ କରିବା ପାଇଁ ଆମେ ସ୍ଥିର କରିଛୁ। ଏବଂ ଏ ବିଷୟରେ ମୁଁ ଜିଲ୍ଲାପାଳଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ ଆଲୋଚନା କରିବି, କାରଣ ଆଟଲିଷ୍ଟ କ'ଣ କି ଏଇସବୁ ଦେଖନ୍ତୁ, ଗୋଟେ ମାନେ ଇଏ ଗୋଟେ ଅପହଞ୍ଚ ଜାଗା, ଏ ଜାଗାକୁ ଯଦି କେହି ଜଣେ ଯାଉଛି କେହି ଜାଣି ବି ପାରିବନି, ତେଣୁ ଆଇଏସ୍ଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ କଥାବାର୍ତ୍ତା କରୁଥିଲି। ପରିବାର ଯାହା କ୍ଷତି ହେଇଛି ଆମେ କେହି ପୂରଣ କରିପାରିବାନି, ତାଙ୍କ ଛୋଟ ଛୋଟ ପିଲା, ତେଣୁ ତାଙ୍କ ବାପା ମାଆ ସମସ୍ତ ପରିବାରକୁ ଭଗବାନ ଶକ୍ତି ଦିଅନ୍ତୁ ଏ ସମୟରେ ତାଙ୍କର ଏ ଦୁଃଖଦ ଘଟଣାର ସାମ୍ନା କରିବା ପାଇଁ। ଶ୍ରୀ ନାୟକ ଏହି ଅବସରରେ ଦୁଇ ମୃତ ଛାତ୍ରଙ୍କ ପରିବାରବର୍ଗକୁ ସମବେଦନା ଜଣାଇଛନ୍ତି। ସ୍ଥାନୀୟ ଡିଏଭି ପବ୍ଲିକ ସ୍କୁଲ ବାସନ୍ତୀ କଲୋନୀରେ ପରୀକ୍ଷା ସରିବା ପରେ ଚାରି ସାଙ୍ଗ ସାଇକେଲରେ ପ୍ରଧାନପାଲି ନିକଟସ୍ଥ ନିର୍ମାଣାଧୀନ ପୋଲ ନିକଟକୁ ଗାଧୋଇବାକୁ ଯାଇଥିଲେ। ଏହି ସମୟରେ ଦୁଇ ଜଣ ବୁଡ଼ି ଯାଇଥିଲେ। ସ୍ଥାନୀୟ ଲୋକଙ୍କ ସହାୟତାରେ ଅଗ୍ନିଶମ ବିଭାଗ ଘଟଣାସ୍ଥଳରେ ପହଞ୍ଚି ଖୋଜାଖୋଜି କରିଥିଲେ। ମୁଁ ହାବିଲଦାର ବିଜୟ କୁମାର ସାହୁ, ଓଡ୍ରାଫ୍ ୟୁନିଟ୍, ଓସି ଫୋର୍ଥ ରାଉରକେଲା। ଆମକୁ ସକାଳ 8:00 ଆଜି ତୁରନ୍ତ ଆମର ରାଉରକେଲା ଦୁର୍ଗପତି ମହୋଦୟଙ୍କ ପାଖକୁ ଖବର ଗଲା। ଆମର ସେଟା ଫୋର୍ଥ ବାଟାଲିଅନ୍ର ଦୁର୍ଗପତି ମହୋଦୟ ଏବଂ ଆମର ସହକାରୀ ଦୁର୍ଗପତି ଛୁରା ସାର ସାହବ, ସେ ତାଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ତୁରନ୍ତ ଆମକୁ ଖବର ଦେଲେ ଯେ ଗୋଟେ ଟିମ୍ ଯାଅ କୋଏଲ ନଦୀରେ, ଗୋଟିଏ କାଲି ଦୁଇ ଜଣ ବୁଡ଼ି ଯାଇଛନ୍ତି, ଗୋଟିଏ କାଲି ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ରିକଭରି ହେଇଥିଲା ଡେଡ୍ ବଡ଼ି, ଆଉ ଗୋଟେ ପାଉନାହାନ୍ତି, ତେଣୁ ତୁରନ୍ତ ଯାଅ ତାକୁ ଡେଡ୍ ବଡ଼ିଟାକୁ ରିକଭରି କରିବ। ତୁରନ୍ତ ଆମେ 14 ଜଣିଆ ଟିମ୍ ଧରି ଓଡ୍ରାଫ୍ର ଗାଡ଼ି ସହ ଡ୍ରାଇଭର ସହ ତୁରନ୍ତ ଛେଣ୍ଡ ଥାନାରେ ଆସିକି ରିପୋର୍ଟ କଲୁ। ଆଇଆଇସିଙ୍କ ତତ୍ତ୍ୱାବଧାନରେ ଆସିକିରି କୋଏଲ ନଦୀ ପାଖରେ ପହଞ୍ଚିଲୁ ଏବଂ ସେଥିରେ ଫାୟାର ସର୍ଭିସ ଖୋଜୁଥିଲେ, ପବ୍ଲିକ ଲୋକ ମଧ୍ୟ ଖୋଜୁଥିଲେ, ସେ ଯିଏ ବୁଡ଼ି ଜାଣିଥିଲେ ଜାଲ ପକେଇଥିଲେ। ଆମେ ସେଟାକୁ ପହଞ୍ଚିଲା ପରେ ଆମର ବୋଟ୍ ଫିଟିଂ କଲୁ, ବୋଟ୍ରେ ଡାଇଭିଂ ସେଟ୍ ମଧ୍ୟ ନେଇକିରି ଗଲୁ। ଭିତରକୁ ଗଲା ପରେ ତାଙ୍କଠୁ ବୁଝିଲୁ ଯେ କେଉଁ ଜାଗାରୁ କାଲି ଡେଡ୍ ବଡ଼ିଟା ବାହାର କରିଦେଲେ, ସେ ଜାଗା ଆମକୁ ଦେଖେଇଦେଲେ, ଏଇଠୁ ଗୋଟିଏ ବାହାରିଛି ଆଉ ଗୋଟେ ବାହାରିନି। ଗଭୀର ଥିଲା 18 ରୁ 20 ଫୁଟ ପାଣି, ତେଣୁ ସେଟାକୁ ବୁଡ଼ି ହେଉନଥିଲା, ତେଣୁ ସେ ଜାଲୁଆବାଲାକୁ କହିଲୁ ଆମେ ଜାଲ ବାହାର କରିଦେଉ, ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ପାଣିଟା ଷ୍ଟିଲ୍ ହେଲେ ଆମେ ତା ସ୍ଥିର ରହିଲେ ଭିତରକୁ ପ୍ରବେଶ କରିକିନା ବୁଡ଼ିକିନା ଡେଡ୍ ବଡ଼ିଟା ଖୋଜି ହେବ ଭଲରେ। ତେଣୁ ସେ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଜାଲ ବାହାର କରିଦେଲେ, ପ୍ରଥମେ ଆମର ଡ୍ରାଇଭିଂ ସେଟ୍ ଜଣକୁ ବୁଡ଼େଇଲୁ, ବୁଡ଼େଇଲା ପରେ ଗୋଟିଏ ଜାଗାରେ ବୁଡ଼ିଲୁ, 5 ମିନିଟ୍ ଖୋଜିଲା ପରେ ସେ ଏରିଆରେ ମିଳିଲାନି, ପୁନର୍ବାର ସେ ଉପରକୁ ଉଠିଲେ, ପୁଣି ଆଉ ଥରେ ଆଉ କିଛି ଦୂରକୁ ଉପରକୁ ଅନୁମାନ କରିକି ସେଠି ଆଗକୁ ଟିକେ ନେଲୁ, ସେଠାରେ ପୁଣି ଆଉ ଥରେ ବୁଡ଼େଇଲୁ, ସେଇଥିରେ 2-3 ମିନିଟ୍ କି 4 ମିନିଟ୍ ଭିତରେ ସେ ସଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ପାଇଗଲା, ତାଙ୍କୁ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଉପରକୁ ଆଣିକିରି ଡେଡ୍ ବଡ଼ି ରିକଭରି କଲୁ। ଲାୟନ୍ସ କ୍ଲବ କଲୁଙ୍ଗାର ଅଧ୍ୟକ୍ଷ ପ୍ରତୀକ କାୟଲଙ୍କ ଅଧ୍ୟକ୍ଷତାରେ ଗୁରୁ ନାନକ ଦେବଜୀଙ୍କର ପ୍ରକାଶ ପର୍ବ ଅବସରରେ
सेक्टर 21 स्थित गुरु नानक पब्लिक स्कूल परिसर रे मेगा स्वास्थ्य शिविर आयोजित हो अवसर रे शह शह विभिन्न वर्गर व्यक्ति उपस्थित थिले। ए शिविर माध्यम रे निशुल्क डाक्तरी सेवा माध्यम रे स्वास्थ्य सचेतनतार बार्ता दिया जायछि। जयप्रकाश डाक्तरखाना एवं अनुसंधान केन्द्रर चिकित्सा एवं वैषयिक सहायतारे ए शिविर आयोजन करा जायथिला। एथरे स्त्री रोग विशेषज्ञ परामर्श सेवा, चक्षु परीक्षा और परामर्श सेवा एवं दंत चिकित्सा, ऑर्थोपेडिक परामर्श सेवा, मधुमेह परामर्श सेवा एवं स्क्रीनिंग, ईएनटी परामर्श सेवा, शिशु रोग विशेषज्ञ, रक्तचाप परीक्षा आदि सेवा जोगाई दे जायथिला। एथरे डाक्टर एस के महापात्र, डाक्टर दिव्याशिष साहा, डाक्टर संतोष मिश्र, डाक्टर देवव्रत, डाक्टर एम अंसारी खान, डाक्टर सुरभि समेत 22 जनिया एक डाक्तरी दल रोगी मानकर परीक्षा कर। शिविर माध्यम रे मोट 1762 रोगी को चिकित्सा सेवा जोगाई दी जाइथिला। ए कार्यक्रम को सफल करिबारे लायंस क्लब रो संपादक मनोज माहेश्वरी, रमेश चंडक, भूपिंदर सिंह, किशन अग्रवाल, केशव पटवारी, सिद्धार्थ अग्रवाल, मनीष गुप्ता, अभिषेक मित्तल प्रमुख सक्रिय सहयोग करते। जयप्रकाश हॉस्पिटल पक्षर संजीव बंसल, चंदन बंसल, सुरेश शर्मा समेत पारा मेडिकल कर्मचारी एवं गुरु नानक पब्लिक स्कूल अध्यक्ष मनभेन कौर एवं स्कूल परिचालना समितिर गुरविंदर सिंह समेत अन्य माने सहयोग करते। राज्य श्रम मंत्री शारदा प्रसाद नायक शिविर परिदर्शन करने एभली सेवा कार्य को प्रशंसा करते। राउरकेलार बहु मान्यगण्य व्यक्ति शिविर में जोगदे लायंस क्लब्र उद्यम को प्रशंसा करते। अवसर में लायंस क्लब्र हरदीप सिंह, ममता गौतम, राजेश शर्मा, अजय पुरोहित, प्रवीण बेदी एवं सुरेश झुंझुनवाला प्रमुख उपस्थित थे। ମୋର ଖୁସିର କଥା ଯେ ଗୁରୁ ନାନକ ପବ୍ଲିକ ସ୍କୁଲ ସାଙ୍ଗରେ ମୁଁ ଆରମ୍ଭ ହେବା ଦିନଠୁ ଜଡ଼ିତ ଅଛି ତାଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ। ଆଜି ଆସିକି ତାଙ୍କର ଆଜି ଫାଉଣ୍ଡର୍ସ ଡେ, ବଡ଼ ଖୁସି ହେଲା ଯେ ସେ ଫାଉଣ୍ଡର୍ସ ଡେରେ ମୁଁ ଆସିକି ପହଞ୍ଚିଛି। ଆଉ ଆଉ ଖୁସି ମୋର ହେଲା ଯେ 99.2% ଦ ବେଷ୍ଟ ରେଜଲ୍ଟ ଇନ୍ ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ଏଇ ସ୍କୁଲ କରିଛି, ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ ତାଙ୍କୁ ବଧାଇ ଦେବାକୁ ଚାହୁଁଛି। ଯାହା ତାକୁ ଯାହା ଦରକାର ସବୁବେଳେ କରିଛି ଆଉ କରିବି ବି। अभी तक तो दो ही आए हैं। मेरा नाम डॉक्टर गुंजन सिंह है, मैं जयप्रकाश हॉस्पिटल में OBGY डिपार्टमेंट से हूँ, गायनिकोलॉजी डिपार्टमेंट से। अभी तो दो पेशेंट आए हैं यहाँ पे। क्या प्रॉब्लम थी और क्या एडवाइस? ये इन लोगों को मेंसेस का ही प्रॉब्लम था मेनली, मतलब डिलेड मेंसेस, PCOS बोल के बोलते हैं, ऐसा सस्पेक्ट किया मैंने। आगे उनको फर्दर इन्वेस्टिगेशन के लिए एडवाइस किया गया है। डेंटल चेकअप कैंप और इज ऑर्गेनाइज्ड बाय JP हॉस्पिटल राउरकेला, और इसमें हम लोग आज जितने भी स्टूडेंट्स और बाहर के भी लोग आए हुए हैं उनको सबको हम लोग फ्रीली चेक कर रहे हैं, उनका कोई डेंटल इश्यूज है, क्या क्या प्रॉब्लम्स रह रहा है। मोस्टली दे कंप्लेन अबाउट सेंसिटिविटी उनका दांत में हो रहा है, ये सब चीज़ के बारे में, ये सब चीज़ में हम लोग अभी उनको एडवाइस दे रहे हैं और मेडिकेशंस भी दे रहे हैं, और रेस्ट यहाँ पर जो जो हम लोग कर सकते हैं कर रहे हैं, और जो फ्यूचर का ट्रीटमेंट्स के लिए हम लोग हॉस्पिटल्स के लिए एडवाइस कर रहे हैं। मुझे भी हमारे स्कूल GN गुरु नानक पब्लिक स्कूल रहा वाइस प्रेसिडेंट अच्छी, आउ हमें स्कूल हमारे कमिटी भितर मुँह अच्छी प्रेसिडेंट जो एक्टिंग प्रेसिडेंट। आमर स्कूल स्थापना होता 2005-06 आंतु आमर से पिला आमर थे ओनली 89 आम पिला स्टार्ट करूँ, आ ग्रेजुएली पिला बड़ बड़ जाइ आम 2011 आम ये आम गुरु नानक स्कूल फाउंडर्स डेटा सेलिब्रेट स्टार्ट कलु, आटा निरंतर ये चलुची प्रत वर्ष आम ये गुरु नानक गुरुपर्व उपलक्ष्य फाउंडर्स डेटा मनाऊँ। यहाँ आमर प्राय आमर लायंस क्लब वाला है, JP हॉस्पिटल वाला, अन्य संस्था माने भी ये आमको योगदान दे कि हेल्थ चेकअप करती ये आई चेकअप कैंप और सब अन्य गुड़ा प्रोग्राम भी प्रति वर्ष से सहयोग दे कि सीटा भी चलती है स्कूल। जैसा कि आप सब जानते हैं लायंस क्लब ऑफ कलुंगा और लियो क्लब ऑफ कलुंगा गोल्ड, हमारी हमेशा ये प्रयास रहता है कि हम हमारे लायंस और लियो क्लब की तरफ से जनमानस की सेवा करें, ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिशियरी और जो हमारे अंतिम जो हमारी रहती है समाज में जो अंतिम पड़ाव है वहाँ तक हम अपनी सेवा प्रदान कर पाएँ। लगातार दूसरे साल
हम गुरु परब के दिन गुरु नानक पब्लिक स्कूल में मेगा मेडिकल हेल्थ चेकअप कैंप कर रहे हैं। आज जैसे कि आप जानते हैं यहाँ गुरु परब है और कम से कम 10 से 12 हज़ार भक्तों के यहाँ पे आने की हमें उम्मीद है। तो इसमें हमने हर तरह की जयप्रकाश हॉस्पिटल एंड रिसर्च सेंटर के सहयोग से यहाँ पे हमने हर तरह की चिकित्सा मुहैया करवाई है, जैसे कि ऑर्थोपेडिक है, ENT है, डेंटल है, गायनेकोलॉजी है, जनरल मेडिसिन है, ऑप्थल है, इसके अलावा डायबिटोलॉजी है, और हम यहाँ पे BMI, ECG, BP चेकअप, ब्लड शुगर रैंडम चेकअप सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर रहे हैं। जो पेशेंट्स यहाँ पे आएंगे उन्हें फर्दर चेकअप के लिए भी जयप्रकाश हॉस्पिटल में 25% डिस्काउंट, आगे और भी कोई फर्दर इन्वेस्टिगेशन के लिए वो भी मुहैया करवाया जाएगा। आज गुरु नानक पब्लिक स्कूल का फाउंडेशन डे है और आज का दिन हमारा लिए इतना शुभ है कि गुरु नानक जी का 555वां जन्मदिवस पालन किया जा रहा है। और सबसे बड़ी बात है कि देखिए शिक्षा क्षेत्र में अपने सिख संप्रदाय के लोग का एक बहुत बड़ा योगदान है। गुरु नानक पब्लिक स्कूल चंद सालों में पढ़ाई क्षेत्र में हजारों हजारों बच्चे को जो पढ़ाई पढ़ते हैं, इट इज़ ए बिग सपोर्ट टू द सोसाइटी, तो सारे सिख संप्रदाय के लोग का और गुरु नानक पब्लिक स्कूल का मैनेजमेंट को मैं धन्यवाद देता हूँ। और गुरु नानक से यही प्रार्थना करूँगा कि राउकला में शांति अमन बरकरार रहे, भाईचारा बरकरार रहे और राउकला का और विकास हो। और मैं सिख संप्रदाय को अपने शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने राउकला का विकास में जो योगदान दिए हैं, बहुत सारे योगदान है, इसमें गुरु नानक पब्लिक स्कूल एक है, और तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। जय हिंद ज्वेलरी को आसंतु और पांतु लो मेकिंग चार्ज लाइफ टाइम सर्विस इजी EMI फ्री ज्वेलरी इंश्योरेंस और लाइफ टाइम सर्विस सहित BIS हलमार्क थिवा ज्वेलरी तबे आसंतु 72 वर्षर निर्भरजोग्य अनुष्ठान जय हिंद ज्वेलरी मेन रोड राउरकेला। दुर्घटनारे चालीगला दुई गोड़, किंतु जीवन युद्ध रे चालीछि संघर्ष। आखिरे असराय स्वप्न, किंतु स्वप्न वर्तमान स्वप्न। वर्तमान बीति जाउछि दुखमय जीवन। आज हेउछि विश्व दिव्यांग दिवस। आजर दिनटी सारा विश्वर दिव्यांग मानंक पाई उत्सर्ग करा जायछि। तेबे आज दिव्यांग दिवस रे देखिबा एक दिव्यांगक संघर्षर कहानी। देखंतु ए दृश्यकु देखिले आश्चर्य हेबे। गोड़ दुईटी हराई छंती सिना, किंतु करी चली छंती युद्ध। गोड़ हराई छंती, किंतु जीवन युद्ध रे बिल्कुल हार मानि नहंती से। जीवन युद्ध रे संघर्ष करी निजकु निज आत्मविश्वास सह निजकु छिड़ा करी निज परिवार प्रतिपोषण करुछंती। आज भी एहि संघर्षमय जीवन रो दुख एवं संघर्ष एवं दुनिया रो दुख जंजाल को हृदय तले निजर दुख को लुचाई हस हस ओठरे आज जीवछंती निजर जीवन। से हेउछंती राउरकेला सहर रो दीपक कुमार राय। जीवन युद्ध रे हार न मानी करी चली छंती संघर्ष। देखंतु ए दृश्य को। एभली गुरुंडी गुरुंडी बा निज हाथ रे बळ लगाई चली छि जीवन। दुख भरा समय मध्य रे बीती जाउछि समय। निज अर्थ लगाई एक छोट दोकान दे करुछंती व्यवसाय। व्यवसायरु अल्प दुई पैसा रोजगार करी स्वाभिमान सहित आत्मविश्वास सहित निज एवं निज माँ एवं झियो सह दुख भरा जीवन रे टिके खुशरे गड़ाई चलिछंती जीवन गाड़ी को। परिवारर आर्थिक स्थिति ठीक नथिबारु अल्प बयसरु काम करिबा पई आरंभ करथिले दीपक। तेबे दीपक कहिबा अनुसारे निज परिवार प्रतिपोषण करबा लागि चेन्नई रे करथले काम। 2004 मसीहारे घर राउरकेला को आसी निज काम पई चेन्नई को फेरथले। तेबे सेही समय रे आंध्र प्रदेश रो बब्बली स्टेशन रे ट्रेन अटकीथिला। पानी आनिबा पई ट्रेन रो ओल्हाइथिले एवं ट्रेन छाडीबा बेळकु ट्रेन रे चढ़ीबा को चेष्टा करबा बेळे गोड़ खसी जिवारु गोड़ दुईटी को हराई बसिछंती दीपक। तेबे दुर्घटनारे 8 मास मेडिकल ले बीतीगला एवं यहाँ परे आरंभ हैला संघर्ष। दीपक कहती जे दिव्यांग हेउछि से
जे निजर अंतर्निहित शक्ति को जापारी निज शरीर कौन से एक अंग को हर जीवन यार प्रभाव पड़ा को देना बर्तमान घटना को बीती जा 19 वर्ष यार मध्य दीपक देखिंट जीवन केते संघर्ष तेरे 10 वर्ष हेब दोकान करी स्वावलंबी हो चलती पर सहित से अन्य मानक पलटि जा प्रेरणार उत्स तापर एक्सीडेंट है काबुली स्टेशन नेलूर नहीं गला मत से ट्रीटमेंट चल रहा 8 मास रु रहीकना फिर मत डॉक्टर 8 मास पर डिस्चार्ज कला डिस्चार्ज करे परे घर को पड़े से घर रहीकना ये लगुला कौन करी बाबू नौ थी तो एमती करी करी चार वर्ष कटिगला 4 वर्ष कटापर आर कि बुझागला नहीं कौन करा कौन न करा तो मुझे सीधा राउरकेला पलि आसलीसा को कल तो सेठी तो किसी बुझा पड़ ना तो राउरकेला पलि आसली राउरकेलार आसापर टे राउरकेला इड़े सियाड़े देख ली म्यूनिसीपाल्टी गली म्यूनिसीपाल्टी मुझे पचारे सार एम बेपार अच्छा तो ये गोटे सार कहे जो जहाँ म्यूनिसीपाल्टी जीव म्यूनिसीपाल्टी जामी कहबू मु सार को पचारे सार को पचार आसली आसापर दुकान उकान सब किणाकिणी है तो मार्केट बुझिकिना दुकान बसैली हार मानलि कष्ट को जहाँ भी खुशी बनईकना मुझे दुकान बसैली बसिकना चली दुख लगुच सांगसाथी भी आस पचारूँ तो मुझे ना तर भी सांग मिसी जाए मिसिकना सागर उठा बसा भी करनी आ जीव आस ना दुख भी लगे नहीं आ दुख कले कि तो हेनी से दुख को खुशी बनईकना बिजनेस भल बसई बिजनेस टी वर्षे जमी कष्ट लगला टी मार्केट बुझापी कौन बुझे कौन जिनस कौन ठीक किणवार अच्छी टी मार्केट करने असुविधा लगला तो मुझे भी चेस्टा कर गोटे वर्ष पर्यटन तो कहली ठीक ठाक दुकान चलुच अच्छा से मोमती अच्छा बाकी सब जो जमी अच्छा से मैंने न हार मानु न हार मानले तो ये भल कथा जो कष्ट को भाविले जो हाँ जो मोर कष्ट हार मानिकना घर बसिगले हाथ धरिकना बसिगले तो हेनी से कि हौसला देकना निजे मनरे ये करना कष्ट को खुशी बनईकना बचिले ताले लाभ रास्ता सब क्लियर पाइब। प्रतिवर्ष डिसेंबर मास 3 तारीख रे पालित होइथाय अंतर्जातीय भिन्नक्षम दिवस। ए दिवस पालन उपलक्षे राउरकेला शहरर विभिन्न स्थान रे भिन्न भिन्न कार्यक्रम आयोजित हो जाइछि। आंचलिक पुनर्वास और गवेषणा केन्द्र पक्षर ए अवसर में आयोजित कार्यक्रम मंत्री शारदा प्रसाद नायक जोगदे सारा राज्य में भिन्नक्षम मानक उन्नयन निम्ते राउरकेलु कार्यक्रम संपर्क में स्मृतिचारण कर सहित आंचलिक पुनर्वास और गवेषणा केन्द्र पक्षर भिन्नक्षम मानक विकास और उन्नति दिगरे कार्यक्रम को प्रशंसा कर केन्द्रर मुख्य रामचंद्र बेहरा अध्यक्षतार होता कार्यक्रम डाक्तर नरेन्द्र सेठी डाक्तर संजय तिवारी समेत मारवाड़ी महिला मंच मारवाड़ी युव मंच समेत विभिन्न सामाजिक अनुष्ठान प्रतिनिधि और कर्मकर्ता जोगद अवसर में विभिन्न वर्गर भिन्नक्षम मैंने जोगद रंगारंग सांस्कृतिक कार्यक्रम प्रदर्शन कर सेभली भिन्नक्षम मानक अनुष्ठान श्रद्धा होम एंड होप सहित विभिन्न संगठन पक्षर यह अवसर में विभिन्न कार्यक्रम मान अनुष्ठित होता एक समस्त कार्यक्रम विभिन्न वर्गर भिन्नक्षम मानक समस्या और यार समाधान संपर्क में आलोचना होता गजानन वैरायटी स्टोर ए हाउस ऑफ रेडीमेड गारमेंट टेक्सटाइल एंड साड़ीज जेंट्स लेडीज व किड्स का फैमिली फैशन स्टोर जेंट्स और लेडीज के रेडीमेड गारमेंट्स में आपको चाहिए जो गजानन वैरायटी स्टोर में सब है वो महिलाओं के लिए ब्राइडल साड़ी लहंगा सिल्क एंड फैंसी कॉटन संबलपुरी साड़ियाँ ही साड़ियाँ एवं सलवार सूट का लेटेस्ट कलेक्शन रेमोन सियाराम अरविंद जैसी प्रसिद्ध कंपनियों की सूटिंग शर्टिंग केलर लोमेंट इंटरग्रिटी ड्यूक
क्लासिक पोलो, जॉकी आदि कंपनियों के मेंस वेयर, लेडीज वियर, बॉयज, गर्ल्स एंड किड्स पार्टी वियर का सुपर कलेक्शन। याद रखें, हमारी कोई ब्रांच नहीं है, ओनली एंड ओनली गजानन वैरायटी स्टोर, पावर हाउस रोड, राउरकेला। मोबाइल नंबर परम प्रेममय श्री श्री ठाकुर अनुकूल चंद्रक 136वां जन्म महोत्सव और ढेंकानाल सत्संग श्रीमंदिर ऊनविंशतम वार्षिक स्मृति महोत्सव सत्संग विहार परिसर रे महासमारोह रे पालित हो जाइछि। प्रत्युष परे नहबत और वेद मांगलिक परे उषा कीर्तन रे नगर परिक्रमा होइथिला। सकाळ 6टा बजे 30 मिनिट समय रे प्रातकालीन विरति परे उत्सवर स्मरणिका धृति पाळी उन्मोचन करा जाइथिला। दिन 9 घटिका समय रे श्री श्री ठाकुरंकु सुसज्जित रथरे विराजमान कराई विभिन्न संकीर्तन मंडली माँ मानंकर शंखध्वनि और हुळहुळी ध्वनि सह नगर परिक्रमा करा जाइथिला। दिबा 11टा बजे 30 मिनिट समय रे श्री बुद्धिमंत साहूंक परहितरे सत्संग आरंभ करा जाइथिला। प्रार्थना सद्ग्रंथ पाठ परे विशिष्ट कंठशिल्पी माने भजन परिवेषण करथिले। सुशांत कुमार शतपथीक उदंड कीर्तन रे सभास्थल मुखरित होई उठथिला। प्रकाश कुमार राउतंक प्रारंभिक अभिभाषण परे मुख्य आलोचक संजीव कुमार नायक श्री श्री ठाकुरंक दिव्य भावादर्श उपरे आलोकपात करथिले। श्री श्याम सुंदर बेहरा और देवेश कुमार महापात्रंक परिचालनारे 3000 रु अधिक लोक प्रसाद सेवन करथिले। ढेंकानाल जिलार समस्त कर्मी माने एथरे सहयोग करथिले। सत्संग विहार आनुकूल्य परम प्रेममय श्री श्री ठाकुर अनुकूल चंद्रंकर 136वां जन्म महामहोत्सव सत्संगे संगे सत्संग विहार श्रीमंदिर उद्बोधन 19वां स्मृति महामहोत्सव अद्य तीन तारीख रविवार 2023 मसीह महासमारोह पालन करलक्षे ढेंकानाल जिलार प्रति प्रांतर बहु संख्या सत्संगी गुरु भाई माने माँ माने कर्मी भाई माने एकत्रित समावेश को साफल्यमंडित सत्संगे संगे ढेंकानाल बासिंदा ढेंकानाल बजार बासी स्थानीय बासिंदा समस्ते मध्य स्मृति महामहोत्सव योगदान करुछंती एवं सहयोग करुछंती।